डीजे पर नाचो थोड़ा सा देवर की शादी में। हाँ डीजे पर नाचिए डीजे। तुम बैठ जाना, तुम्हारा शो बाद में देखा जाए। बोले बच्चे और है नहीं यार। ये देखो मिक्कू आओ जल्दी। हाँ अब है तो थोड़ा बहुत बच्चे हैं। हाँ। लंका में आग लगा लो भाई, गुलेटी लगाओ। तुम थोड़ा उठ जाओ। उड़िया बेटा उड़िया, गुलेटी लगाओ, जंप लगाओ। अरे डरो ना, छोटा तो नहीं डरा, डर रहा है। हाँ अभी आशीर्वाद दिलाएं इनको। हाँ नमस्कार करके बताएंगे। चुलबुल पांडे नमस्कार करेंगे। चुलबुल पांडे जय जय कर रहे हैं, देखो कैसे। अभी तुमसे हाथ मिलाएंगे, देखो नमस्कार कर रहे हैं, देखो। अरे गंगा जी में नहा ले, ठंडे पानी से गंगा जी में। देखो कैसे नहा रहा गंगा जी में। अरे उनको भी वही दिखा दो भैया जी का। हाँ गंगा जी में नहा रहे, देखो कैसे। आ जाओ देख लो भाई देख लो। अरे गंगा जी में कपड़ा लत्ता चोरी हो गया, लंगोटा बांधा ऐसे भागा। शर्मदास का लड़का बन के भागा, लंगोटा बांध के। देखो मिक्कू देखो, मंकी दूध पी रहा है। मम्मा का बच्चा दूध पी रहा है। नहाने के बाद में सीना तान के जाता है आइसक्रीम खाने। देखो कैसे आइसक्रीम खाने जा रहा है, पीछे हाथ करो भाई। देखो भाई गलती हो जाती है आइसक्रीम खाने में। मास्टर जी मुर्गा बना देते हैं, मुर्गा बना दिया, मुर्गा स्कूल के अंदर। देखो अरे बॉडी बनाता, बॉडी गंगा किनारे बॉडी बना रहे भैया, शाबाश। हाँ, एक्सरसाइज जिम कर रहा है जिम। मिक्कू। बंदूक का निशाना लगा लो भाई। देखो दुश्मन भागा था चोरी करके, निशानेबाजी आपने कैसे लगाई थी। ये निकला तुम्हारा तमंचा। मिक्कू निशानेबाजी लगाओ होशियारी के साथ में, आराम से बेटा, शाबाश, बहुत सही चल रहे हो। बंदूक का निशाना लगाओ ठीक से। हाँ ये बात। देखो देखो हाथ मिलाए, देखो ये देखो भाई। हाँ देखो जब ये पहुंचा था ससुराल, इनकी छोटी साली बड़ी साली, किसी ने तुमको चाय पानी पूछा? अरे घर की दुल्हन ने, दोस्त यारों ने चाय पानी पूछा? नहीं पूछा। हाँ डरेगा नहीं डरेगा। देखो चली जाओ, तुम्हारे पति तुमको लेने आ गए मुंबई से कमा के। नहीं जाएंगी? अरे मुंबई से कमा के तुम्हारे पति विदा हो जाओ, बात हमारी चली जाओ। गुस्सा करके बैठी। देखो भाई लिपस्टिक चूड़ी कंगन कपड़ा लत्ता आगरा पेठा ताजमहल लेके आ भाई। अरे 5 महीने से बैठ। नहीं जाएंगी यार। देखो वो कहना चाहती है अगले बृहस्पतिवार को आना, मान जाओ। अरे लौटिए कानपुर। यार नहीं लौटेंगे भाई, भाग जाओ यार। अरे हमारे पे ना गुस्सा हो। देखो यार, देखो भाई तुम मान जाओ, तुम चली जा, विदा हो जाओ। अरे नहीं जा रही यार, ये तो हमारे काट रही। ले आओ बच्चा। अरे डंडा मत मारना भाई, डंडा मार के ले जाएंगे, काम तुम्हारा बिगड़ जाएगा। परत होगा यार, डूब जाएगी मर जाएगी। अरे होगा भाई सलमान भाई, बस देखो भाई इनको ले जाओ, प्यार से ले जाओ, प्यार से मूवी दिखा दो बालकनी पे बैठ के। लड़ाई बंद कर दो, प्यार चालू कर दो, सुलह करो, सुलह लड़ाई बंद, प्यार चालू हो गया। मुन्ना जी देखिए फैमिली के सारे पिक्चर दिखा रहे हैं। ओम शांति हो। हाथ मिलाएंगे, पहले मुन्ने को आशीर्वाद दिलवाएंगे। देखो इनको लिया, उनको लिया, सर जी रही गई। जाओ जाओ, आइए, आइए। आशीर्वाद में। इधर बैठिए, इधर घूम के। हाँ बैठिए। गोदी में लो, गोदी में लो। अरे बाप अच्छा गोदी में लेके बैठे हैं। देखो इधर बैठ जाओ भैया, बैठ जाओ। देखो आशीर्वाद दिलवा दे, बैठिए ले, इधर से आइए। हाँ भाई चलो, बच्चे के सर पे हाथ धरना, बच्चे के नजर न लगे भैया की। देखो सर पे हाथ धर दिया। पिछली बार पल्लवी लेके बैठी थी, मिक्कू मान लो। भैया को लेके ऐसे के हाथ से लेंगे आज भैया जी। बाबू जी बैठे खड़े हैं। मिक्कू इतना डरा। बजरंगबली बाबा का नाम लेके 251 रुपए नाराज नहीं करेंगे आज। हाँ आज बहुत दिन बाद आए तो करेंगे। चप्पल दो, चप्पल ना काटना मुन्ने